जय हिंद साथियों, वेलकम बैक और न्यू वीडियो। आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं CISF, ठीक है, SCM और SI की जो भी आप लोग वैकेंसी थे 2022 की, उसका रिटन एग्ज़ाम का रिज़ल्ट जारी हो चुका है। ठीक है, तो आपको रिटन एग्ज़ाम का रिज़ल्ट कैसे देखना है, आपको CISF की वेबसाइट पे जाके आप रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। सेकंड बात कि आपको कट ऑफ मालूम, मतलब आपका जो आंसर की आई थी उससे आपने कट ऑफ अपना राय स्कोर देखा होगा। ठीक है, राय स्कोर के हिसाब से मैं आपको कट ऑफ बता दे रहा हूँ, इस हिसाब से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका उसमें नाम है या नहीं। ठीक है, तो सबसे पहले SCM की बात करते हैं। SCM में हमारी UR कैटेगरी हो गई, ठीक है, EWS और OBC और हमारी SC। ठीक है, तो इन सब की बॉयज़ में गई है 84 और फीमेल में गई है 81 नंबर। ठीक है, बॉयज़ में हमारी कितनी गई है 81 नंबर, सॉरी इसमें 83 गई है। EWS की 84, फीमेल की 83, OBC 84, फीमेल 83 और SC की 3 मार्क्स कम गई है और फीमेल की 80 मार्क्स। ठीक है, और ST की बात करें, ST वालों की 72 गई है और यहाँ गई है 72। तो ये तो हमारी हो गई SCM की। ठीक है, SI की बात करें, SI में बॉयज़ की गई है, ठीक है, SI में हमारी बॉयज़ की गई है हमारी कट ऑफ 83 नंबर और गर्ल्स की 81। ठीक है, EWS की 83 नंबर और गर्ल्स की 81 और OBC 83 नंबर, गर्ल्स की 81, SC की भी 83 नंबर, गर्ल्स की 81, ST के 74 और 68 गर्ल्स की। तो ये रहने वाली है आपकी कट ऑफ। आपको जो भी रिज़ल्ट आप चेक करना है, ठीक है, तो CISF की 2 वेबसाइट हैं। ठीक है, अभी तो वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है, लेकिन आपको रिज़ल्ट चेक करने के लिए आपको मैं वेबसाइट का नाम बता दे रहा हूँ। ठीक है, CISF, ठीक है, फिर डालना ECTT.CISF, ठीक है, फिर .gov.in। इस वेबसाइट पे जाके आप लॉगिन करके अपना यूज़र ID पासवर्ड डाल के आप अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। और आपकी टाइपिंग की डेट जैसा कि आपको मालूम होगा, ठीक है, टाइपिंग डेट हमारी 10 जनवरी से दी गई है। तो आई होप, क्या पता ये लोग एडमिट कार्ड तैयार कर लिए हों, लेकिन एडमिट कार्ड रिज़ल्ट के बाद ही तैयार होता है। तो 15 ये मतलब 10 जनवरी तक आपके एडमिट कार्ड आ सकते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि आपके 10 जनवरी से आपकी टाइपिंग भी हो सकती है। इसलिए आप अपनी टाइपिंग की प्रैक्टिस अच्छी रखिए। और प्रैक्टिस के लिए मैं अगले वीडियो में आपको कुछ बहुत अच्छी वेबसाइट, ठीक है, जैसे आपका नाम आ जाता है और आपकी प्रैक्टिस नहीं है तो आपको बहुत सारी वेबसाइट, आपको बहुत सारी का टॉप 5 जो भी होती है, टॉप 5 वेबसाइट, उनमें आप बेसिक से एडवांस प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपकी 35 स्पीड पहुंच जाएगी। मैं कह रहा हूं कि अगर आपका नाम है और अगर 10 जनवरी से आपकी टाइपिंग है तो आपको करना क्या है, आपको 4 घंटे, ठीक है, और 4 से 6 घंटे प्रैक्टिस करनी है। आपकी हैंड में पेन होगा, ठीक है, हैंड में थोड़ा थोड़ा पेन होगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप 4 से 6 घंटा बहुत बड़ी बात होती है। तो आप वेबसाइट पर प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि इसके बाद तो आपका कुछ नहीं है और फाइनल मेरिट 1-2 नंबर ज़्यादा जाएगी। तो आप प्रैक्टिस करिएगा। तो हैंड की जो भी एक्सरसाइज होती हैं, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज हैंड की भी कर लीजिए। उसके लिए आप गूगल की हेल्प ले सकते हैं। ठीक है, और किसका इसका नाम आया वो कमेंट पे बताएं। मिलते हैं आपको अगले वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।